हेलो मिस्टर तीरथ भैया, आपका फ़ोन बज रहा है। भाभी जी आपको याद कर रहे हैं। तीरथ भाई प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना। अगर फ़ोन नहीं उठाइएगा तो आपका दिन अशुभ हो सकता है। प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए तीरथ साहब, आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है। मिस्टर तीरथ प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके घर से कॉल आ रहा है तीरथ जी, कृपया बात को समझिए। फ़ोन